हेलो एवरीवन। तो आज जानते हैं कि हमारे बॉडी में क्या क्या डिफेंसिव मैकेनिज्म है। फॉर एग्जांपल फीवर, वॉमिटिंग, डायरिया, कफिंग एंड इवन पेन इज़ आवर डिफेंसिव मैकेनिज्म। क्यों सुनकर अजीब लगा ना? ये सारी चीज़ें बीमारी, इलनेस या डिजीज़ नहीं है। तो चलिए आज समझते हैं। हमारे बॉडी में कोई भी बैक्टीरिया या फॉरेन बॉडी इंटर कर जाता है तो हमारा बॉडी उसे निकालने या न्यूट्रलाइज करने के लिए फाइट करता है। तो इस प्रोसेस के रिएक्शन में हमें फीवर, वॉमिटिंग, लूज मोशन, कफिंग एंड इवन पेन होता है एज अ इंडिकेशन दैट समथिंग वेंट इनसाइड आवर बॉडी। इसलिए हमें जब भी ये सिम्टम्स दिखे तो डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए ताकि डॉक्टर हमें एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करें बैक्टीरिया को न्यूट्रलाइज या मारने के लिए। थैंक यू एंड प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।